इस चैलेंज में अगर कोई भी गलत जवाब देगा तो उसके साथ कुछ ऐसा होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। अच्छा चंपा, तो ये बताओ 2 + 2 कितने होते हैं? 2 + 2 8 होते हैं। बिल्कुल गलत जवाब, जल्दी मारो इसको। अच्छा शीला, तुम ये बताओ इन दोनों में से हमारे इंडिया का झंडा कौन सा है? इंडिया का झंडा है राइट वाला। अरे जल्दी से मुझे पार्टी दो, यस बच गई मैं। अब तुम गिरगिट की शक्ल वाली तुम ये बताओ दुनिया का सबसे ताकतवर इंसान कौन है? दोस्तों इसका जवाब सुनकर आपकी भी हंसी नहीं रुक पाएगी, लेकिन वो सुनने से पहले अगर आप भी मेरी तरह इंडिया से सच्चा प्यार करते हो तो इंडिया के लिए लाइक एंड चैनल सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप इंडिया से नहीं है, पाकिस्तान से हो, तो आप इस वीडियो को स्किप कर दीजिए। दुनिया का सबसे ताकतवर इंसान एलिफेंट है। अरे पागल लड़की, इंसान बोला है, जानवर नहीं। इसे तो डूबा डूबा कर मारो कोई।